दोस्तों, एक अच्छे टेक्नीशियन की पहचान ये होती है कि जिस काम में वो हाथ लगाएगा, चाहे जितना भी मुश्किल काम क्यों ना हो, वो उसे छोड़ के कभी नहीं भागेगा। तो अपने टेक्नीशियन भाई लोगों से एक छोटा सा सवाल पूछना है कि मान लीजिए आप किसी एसी पे काम करने के लिए गए और उस एसी पे लगा नेम प्लेट स्टिकर जिसपे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स होता है, जैसे मॉडल नंबर, कूलिंग कैपेसिटी और रेफ्रिजरेंट टाइप, तो वो स्टिकर निकल चुका है। तो कैसे पता करेंगे कि उस एसी में कौन सी गैस डली है? जिन टेक्नीशियन भाई को भी पता है कमेंट में जरूर बताइएगा, जिनको नहीं पता है कमेंट में पूछ सकते हैं, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे पहले सही जवाब देने वाले के कमेंट को पिन करके